देखो, रात में जो साउंड आता है ना, रात में जब रात का साउंड क्या होता है बोलो? रात का साउंड होता है ये वाला। तो रात के सुनसान में ये साउंड क्या होता है? ये एक्चुअली क्रिकेट होता है। ये धोनी वाला क्रिकेट नहीं, नहीं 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 नहीं। क्रिकेट एक जीव का नाम है जो रात में आवाज करते हैं रात के समय, दिन में वो एक्टिव नहीं होते हैं। तो बात ये है कि आप अपने इन्वायरमेंट का टेम्परेचर पता कर सकते हो इस क्रिकेट के साउंड के जरिए, बिना थर्मोमीटर के। क्रिकेट जो ची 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 करके जो ये आवाज होता है, आवाज कर रहा है ना, इसे देखो कि 15 सेकंड के अंदर ये कितने बार आवाज करते हैं। ऐसे करके 15 सेकंड में कितने बार, और फिर जो आपके पास नंबर आएगा उसे 37 से ऐड कर दो, और फिर जो नंबर आएगा उतने डिग्रीज फ़ारेनहाइट वहां का टेम्परेचर है।